सुबह का समय था। छोटी सी गली के कोने में वो मासूम पिल्ला चुपचाप बैठा था। उसकी शर्ट पुरानी थी, शॉर्ट्स में छोटे छोटे छेद, पर आंखें बड़ी और मासूम, जैसे कोई सवाल मांग रही हों। स्कूल जाते बच्चे हंसते बोलते निकले, हाथ वही छोटा पप्पी, वही पुरानी शर्ट, वही उदासी। तभी एक छोटी सी लड़की वापस आई। उसने अपना लंच बॉक्स उसके सामने रखा, बिना कुछ कहे। पप्पी ने आंखों से उसे देखा, फिर धीरे से मुस्कुराया। उसके चेहरे पर पहली बार हल्का सा सुकून था। एंड मुड़ने